फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल क्वारा मुंडा टी। आज ये गाड़ी आई है होंडाई सेंटा फी 2016 मॉडल। इसका फास्ट कंप्यूटर मैंने किया है इग्निशन कोयल प्राइमरी सेकेंडरी सर्किट P0353। तो अभी हम जो है ना इसको चेक करेंगे इसके में क्या प्रॉब्लम है। तो जो तरीक़ाकार है मैं आपके साथ शेयर करूँगा। जुड़ रही है वीडियो के साथ, चलते हैं वीडियो की तरफ, लेट्स गो। हाँ जी फ्रेंड्स, ये वो गाड़ी है। इसका फेयरिंग आर्डर है 1 2 3, ये इधर पीछे 3, फिर आगे 4, फिर पीछे 5, फिर आगे 6, यानी 3 नंबर जो है ना इसका इनटेक मैनिफोल्ड के नीचे था। ये उसका फिक्स जा रहा है। ये 4 वायर हैं, एक वायर जो है ना, बाकी तीनों वायर तीनों कोयल पर जा रहा है। तो ये मैंने जो है ना इसका करंट चेक किया था इनटेक मैनिफोल्ड खोल के। तो 1 सेकंड के लिए जो है ना इसका करंट आता था, फिर खुद ब खुद गायब हो जाता था। फिर जो है ना ये देखें, ये क्रॉस का निशान लगा हुआ है। ये वाली पहले इनटेक मैनिफोल्ड के नीचे थी ये कोयल। ये कोयल पीछे से निकाल के आगे लगाई, आगे की यानी 4 नंबर निकाल के 3 नंबर पर लगाई, 3 नंबर वाली 4 नंबर पर लगाई। फिर मैंने कंप्यूटर किया, सेम कोड लगा बता रहा था इग्निशन कोयल सी बोलते हैं 3 नंबर को, ABC। ए जो होती है 1 नंबर, B 2 नंबर, C 3 नंबर, D 4 नंबर, ऐसे होता है। तो इस तरह का है। तो फिर मैंने कोयल लगाई, फिर भी सेम जो है ना वही C बता रहा था। फिर दोबारा मैंने इसका इनटेक मैनिफोल्ड खोल के ये देखें, ये इस फेस से, ये जो इसका फेस है ये इस फेस से आगे जो नीचे जो 3 कोयलों के नीचे वो जा रही हैं वायरें। एक वायर को मैंने अलग करके देखा कि आपस में मिली हुई ना हो, वो भी बिल्कुल सही थी। फिर जो है ना ये वाला फेस ये ऐसे चलता ऐसे ये कंप्यूटर में आ रहा है, ECU के अंदर आ रहा है। तो ECU में मैंने कंटिन्यूटी इसकी मैंने चेक की, कंटिन्यूटी भी बिल्कुल बेहतरीन थी, कोई मुश्किल नहीं था। तो फिर मैंने कस्टमर को डिमांड किया कि आप जो है ना इसका ECU दूसरा लेके आओ और चाबी वालों को बुलाएंगे, इसका जो है ना इमोबिलाइज़र का जो है ना बरमेजर कर देगा उसका, तो रीप्रोग्रामिंग कर देगा उसकी। तो फिर ऐसे हो जाएगा। या फिर जो है ना पूरा कंप्लीट सेट लेके आओ। पूरा कंप्लीट सेट भी अभी मैं आपको दिखाऊंगा क्या क्या मैंने चेंज किया है, कहाँ पे लगा होता है। ये तरीक़ाकार था फ्रेंड्स। तो बहुत बारीक वाली चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ। तो आपको अभी मैं दिखाता हूँ क्या क्या चीज़ें मैंने चेंज की है। ये देखें, ये फ्रेंड ये उसका ECU है। ये देखें सेम ये वाला ECU यहाँ पे लगा होगा। ये वाला अभी मैंने जो दूसरा लेके आया पूरा कंप्लीट वो लगा दिया। ये देखें, ये वाला वो ECU है। तो जब लेके आते हैं ना ECU, एक चीज़ का ख्याल रखना, ये नंबर सेम होना चाहिए। ये देख रहे हैं ना, ये नंबर सेम होना चाहिए। ये बनाने वाला है, तो ये कस्टमर पहले किसी और वर्कशॉप में गया था बाहर, उसने इसको रिपेयरिंग करने की कोशिश की लेकिन उससे नहीं हुआ। फिर ये हमारे पास लेके आया। ये वाला कंप्यूटर भी चेंज किया, ECU इसको बोलते हैं, ये भी चेंज किया। एक साथ में इसको बोलते हैं बॉडी कंट्रोल बोलते हैं, या BCM भी बोलते हैं, बॉडी कंट्रोल भी बोलते हैं। ये भी पूरा चेंज किया। ये देखें, ये जो स्टीयरिंग है ना, स्टीयरिंग के नीचे होता है लगा हुआ, स्टीयरिंग के नीचे वाली टिकोर खोली पड़ती है, वहाँ पर लगा होता है। वो भी मैं अभी आपको व्यू दिखाऊंगा। एक बोर्ड यहाँ पे होता है 10 का और एक यहाँ पे 10 का बोर्ड होता है। तो ये खोलना बहुत ही ईजी है। और ये जो है ना, ये इसको इमोबिलाइज़र बोलते हैं, या चाबी सोची जो स्टीयरिंग लॉक हो जाता है, ये वो वाला। ये इसको भी लाजम चेंज करना पड़ेगा। ये भी चेंज नहीं करेंगे तो फिर नहीं होगा। तो साथ में जो है ना एक चीज़ और भी है ना चेंज किया है, वो मैं आपको दिखाता हूँ। हाँ जी फ्रेंड्स, ये देखो, ये इसका जो है ना माफ़ी मिलो, ये देखें, ये इसका जो है ना बस में वाला स्विच है, ये टच वाला पुश वाला बटन है, ये भी साथ में चेंज करना पड़ता है। ये स्विच, एक वो BCM, एक वो इमोबिलाइज़र, एक वो ECU। ये देखें, ये पुश वाला बटन, ये देखो यहाँ पे लगा हुआ, ये मैंने चेंज कर दिया। ये इधर ये नया उस पर लगा दिया मुस्तामिल वाला। ये इसका गाड़ी वाला अपना वाला पुराने वाला है। और अभी मैं उसको आपको दिखाता हूँ जो BCM जो था तो वो कहाँ पे लगा हुआ होता है। ये देखें, ये देख सकते हैं पर फ्रेंड, नीचे आपको आ रहा होगा नज़र, ये फिश नज़र आ रहा होगा, ये लाल तारे यहाँ पे है लगा हुआ। ये देख सकते हैं ना, ये एक्सीलेटर पैडल है,
ये डिकोर पूरा खोलना पड़ता है, ये वाला डिकोर। ये देखिए जैसे आप देख रहे हैं, ये एक पेज यहाँ पे होता है, एक पेज यहाँ पे होता है, 3 ये डिकोर खोल के 3 पेज यहाँ पे होते हैं। ये पूरी डिकोर खोलनी पड़ती है, 3 पेज यहाँ पे होते हैं। ये पूरी निकाल के वो जो है ना फिर नीचे से कंप्यूटर चेंज करते हैं। फिर जो मूव भी लाया था जो मैंने चेंज किया था, ये डिकोर खोलनी पड़ती है। ये सामने ये डिकोर खोलनी पड़ती है, स्टीयरिंग भी बाहर निकालना पड़ता है। तो उसके ऊपर 5 वाले बोल्ट होते हैं, वो चोट मार के निकालने पड़ते हैं। लगाना बहुत ही आसान है, ये तरीक़ाकार था फ्रेंड्स। जब कभी भी आप लोगों के साथ कोई मसला पेश है तो ये वाली चीज़ें चेंज करनी है, ठीक है फ्रेंड्स। अल्हम्दुलिल्लाह ये देखें, मैं अभी आपको गाड़ी दिखा देता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह अभी एक्सीलेटर भी सही ले रही है। पहले एक्सीलेटर हल्का सा लेती थी, वो गाड़ी बिल्कुल कांपती थी, ऐसे मालूम हो रहा था कि एक सिलेंडर बिल्कुल ही काम नहीं कर रहा, यानी कि इसके 5 सिलेंडर काम कर रहे हैं, 6ठा काम कर ही नहीं रहा। ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह अभी साउंड भी बेहतरीन है, ज़बरदस्त है, गाड़ी बेहतरीन है, स्टार्ट है। तो ये जो ये देख रहे हैं ना, ये इसका फिश है, ये इसमें जो है ना येलो कलर की ऑरेंज कलर की जो है ना, ऑरेंज हल्का हल्का येलो समझ लें, वो कलर की तार थी। एक वायर में टेस्टर कहीं जो है ना नेगेटिव पे लगाता था, एक इस पे लगाता था। तो अगर स्टार्टिंग करता था तो 1 सेकेंड के लिए करंट आता था, फिर गायब हो जाता था। कंप्यूटर बार बार जो है ना वही कोयल भी चेंज की थी। ये लेकिन क्रॉस पहले भी मैंने आपको बताया, क्रॉस वाला निशान ये पहले इनटेक के नीचे था, तो ये भी चेंज करके देखी, फिर भी सेम मैंने वायरिंग भी चेक की, फिर भी सेम मुश्किल। लास्ट में जो है ना ये अभी जैसे मैंने आपको बताया है, ये इसी जो ये बाहर की तरफ है, ये जो अभी मैंने स्टीयरिंग के नीचे दिखाया वहाँ पे आए, ये जो है ना जैसे वो स्टीयरिंग का जो कॉलम होता है, इधर शरीया एयर बैग होती है, लेकिन स्पैरल के बार उसके साथ में पीछे होता है लगा हुआ, ये उसके साथ ये वाले बोल्ट होते हैं। मैं अभी आपको दिखा दूँ, ये देखें, ये देख सकते हैं ना, ये सेम ये इसका कोई चाबी लगाने वाले नहीं होती है, इसको ऐसे चोट मार मार के छेनी की मदद से यहाँ पे ऐसे चोट मार मार के यहाँ पे चोट मार मार के खोलने वाली पोजीशन पे चोट मार मार के इसको खोलना पड़ता है। फिर जब आप लगाना चाहें तो इसको ऐसे एक मुँह का आरी से जो है ना, इसको ऐसे माइनस वाला वो बना के या 4 मुँह वाला बना के आपकी मर्ज़ी पर आप लगा सकते हैं। ये इसलिए ऐसे राउंड में शक्ल में दिया हुआ है कि अगर कोई चोर वगैरह इसको चोरी कर ले तो ये इसको तोड़ ना सके, खोल ना सके, इमोबिलाइज़र को दूसरा ना लगा सके, तो उसको खोलने के लिए थोड़ा टाइम लगे। तो इसलिए ये कंपनी ने ये सिस्टम दिया हुआ है। ठीक है जी फ्रेंड्स, प्लीज़ मेहरबानी करके मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में। चाहते हैं ज़्यादा अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी ये बात, ये देखें, ये वही गाड़ी है जो जिसका मैंने ये पूरा सामान चेंज किया है, पूरा ECU, BCM और टच वाला बटन स्टार्टिंग वाला और अपना इमोबिलाइज़र, ये सब कुछ। अभी मैं इसका फास्ट कंप्यूटर कर रहा हूँ, दोबारा देखूँगा कि क्या कोड बताते हैं। ये देखो अभी हम ओके करेंगे, लोडिंग हो रहा है। अभी 16 पेन है, अभी हम सिलेक्ट करेंगे। अभी ये देखो ये ऐसे आ रहे, अभी ओके कर देंगे। देखें ये देखिए 2000 सेंटाफी व्हीकल 2016 मॉडल 3.3 सीसी 3300 सीसी। अभी ओके कर देंगे। ये देखिए अभी हम कंट्रोल हेल्थ रिपोर्ट कर सकते हैं, कंट्रोल यूनिट हम करेंगे, कंट्रोल यूनिट। अभी हम जाएंगे ECM इंजन कंट्रोल मोड पे कर देंगे। प्रोसेसिंग प्लीज़ वेट में हो गया। अभी हम रीड फॉल्ट कोड करेंगे। ये देखो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। ये देखो पहले ये आप जैसे मैंने आपको दिखाया शुरू में वो कोड आ रहा था इग्निशन कोयल C, जो 3 नंबर कोयल का बार बार आ रहा था। जैसे अभी हमने ECM चेंज किया है, BCM, इमोबिलाइज़र और टच वाला बटन स्टार्टिंग वाला पूरा सेट 4 चीज़ें हमने चेंज की हैं। सब व्यू मैंने आपको दिखा दिया है। अल्हम्दुलिल्लाह ये जो है ना अभी नो डीसी बता रहे, कोई फॉल्ट है इसके अंदर। मेरी गाड़ी स्टार्ट है अल्हम्दुलिल्लाह। पहले जो है ना ऐसे गाड़ी बिल्कुल कांप रही थी, ऐसे समझ लें कि 5 सिलेंडर काम कर रहे थे, 6ठा सिलेंडर इसका काम ही नहीं कर रहा था। अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी वाला बाहर कहीं से हेड खुलवाया
फिर गाड़ी वाला तो बोलता है पहले मेरा सही था गाड़ी, हेड खुलवाने के बाद जो है ये प्रॉब्लम आ गया। फिर हमारे पास ले आया, पहले किसी और के पास ले गया, उन्होंने कंप्यूटर खोल के देखा, उनसे सेट नहीं हुआ। फिर इधर ले आया हमने, बैरिंग हर चीज़ जैसे आपको प्रोसीजर दिखाया है। अल्हम्दुलिल्लाह फॉल्ट डिagnosed हो चुका है, गाड़ी बेहतरीन है। तो ये कार है, ठीक है फ्रेंड्स, तो देख सकते हैं आप। हाँ फ्रेंड्स, एक और चीज़ मैं आपको बताना भूल गया, ये चाबी भी साथ में आई थी। ये 5वीं चीज़ ये चाबी है, एक चाबी, एक ये टच वाला ये बटन, ये देखो ये टच वाला बटन, ये चाबी, और नीचे जो इसके नीचे जो है ना ये डेकोर खोल के इसके नीचे अंदर 3 फेस वाला BCM है, जो अभी आपको वीडियो को पहले मैंने आपको दिखाया था। वो 3 चीज़ हो गया। चौथा जो है ना ECU हो गया, और 5वां जो है ना इमोबिलाइज़र हो गया। ये यहाँ पे होता है, ये डेकोर खोलो, ये वाला डेकोर ये खोल के, और ये स्टीयरिंग भी निकालना पड़ता है, स्पाइरल केबल भी निकालना पड़ता है, ये लाइट स्विच भी निकालना पड़ता है, वो राउंड वाले इसके बोर्ड होते हैं, वो चोट मार के निकालना पड़ता है। तरीक़ाकार है, ठीक है फ्रेंड्स। मियाँ अयवा हादा फी सदीक अना अयवा ओके हादा अयवा आई इजी हादा फी सदीक गवी आई गत्ता इबगा अयवा أي شيء لازم تسوي اوكي. أيوة هذا نمبر 1. أي نفر يبغى قطع غير هذا أبو يمن. أي نفر ما يبغى قطع غير حصل أنا أعطي رقم جوال هو، وأنت أعطي كم رقم جوالاتي؟ 05 054 أيوة 3 6 أيوة 4 6 أيوة 7 0. هذا نمبر هو. أي نفر يبغى قطع غير مستعمل تصل هو وعلى طول جيب، ما في مشكلة أبشر. أوكي. هذا أخو زي أخو هذا عليه هو في جيب، أنا كله هذا في مكتب كمبيوتر كله. مش مشكلة هذا. أول هذا رقم 3 في ما يجي كهرباء، هذا عليه ركب كله كمبيوتر 100 سيارة. ركب كمبيوتر أيوة. سيستم كله. كله सिस्टम अल्हम्दुलिल्लाह 100। तो ये भाई थे हमारे। हाँ ला कोई 100 अल्हम्दुलिल्लाह. شوف هذا شيء رجع. أنا معلومة أبو ناصر ممكن رجع.